हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज आपका अपने चैनल गौरव टाइपिंग कंप्यूटर सेंटर के इस चैनल पर आपका स्वागत है। जैसा कि आपको सुप्रीम कोर्ट जेसीए जूनियर कोर्ट असिस्टेंट कुछ दिन पहले आपको फॉर्म भराए थे, इसमें आपको एग्जाम भी हो चुका है। अब इसका रिजल्ट भी आने वाला है बहुत जल्द। आपको जो आप एग्जाम दिए हैं इसका आपको रिजल्ट बहुत जल्द आएगा। इसमें आपको क्या कट ऑफ रहेगी, जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद आपको फिर टाइपिंग स्पीड लेगा, तो टाइपिंग स्पीड में कितना स्पीड रहेगा, कितना स्पीड पे कितना नंबर मिलेगा, तो आप लोग इस वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहिएगा। तो आज इससे हम सारा चर्चा हम कर रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले मुख्य बिंदु पर चलते हैं। यहाँ देखिए बता रहा है मिनिमम रिक्वायर्ड स्पीड एंड एक्यूरेसी, मतलब कितना स्पीड हमको चाहिए और क्या एक्यूरेसी चाहिए, इस पर हम आपको सारा चर्चा करेंगे। इसके बाद देखिए सेकंड ऑप्शन चलते हैं, नंबर कैसे मिलते हैं। ये आपको सुप्रीम कोर्ट आपको टाइपिंग जो टेस्ट लेंगे इसमें आपको नंबर सिस्टम है। तो जैसे हम लोग 30, 35, 40, 45 यदि हम लोग स्पीड मारते हैं, इसमें से हमको कितना नंबर मिलने वाला है ये हम आपको सब चर्चा करते हैं। इसके बाद देखिए पास एंड फेल क्राइटेरिया, हम कितना स्पीड मिनिमम मारेंगे तो हम क्वालिफाई करेंगे, यदि उससे हम कम मारते हैं तो हम डिस्क्वालीफाई कर देंगे। इसके बाद चलिए टाइपिंग प्रैक्टिस कैसे करें, तो इस पर भी हम आपको सारा क्लियर करेंगे। इतने कम समय में कितना हम प्रैक्टिस करेंगे तो मेरा कितना स्पीड आ जाएगा। और उसके बाद लास्ट ऑप्शन है, यहां देखिएगा टाइपिंग में फेल होने से कैसे बचे। समझ गए ना। इस पे इतना मुख्य बिंदु बनाए हैं, इसमें आपको पूरा चर्चा करेंगे। अब चलते हैं हम लोग, ध्यान देंगे। सबसे पहले मिनिमम रिक्वायर्ड स्पीड एंड एक्यूरेसी। तो देखिए सबसे पहले हम चलते हैं, यहां देखिए ये जो आपको स्पीड दिखा रहे हैं, ये टाइपिंग स्पीड यहां पे आपको हो गया है। यहां देखिए, यहां देखिए सबसे पहले मिनिमम आपको 30 से 35 35 स्पीड, ये आपको 35 स्पीड तो आपको मांग ही रही है। ये आपको मिनिमम 35 स्पीड आपको इतना, ये आपको इनका रिक्वायरमेंट है 35। समझ गए ना। ये 35 स्पीड हमको इतना मारेंगे तब हम क्वालिफाइंग करेंगे। इसके बाद यहां पे आपको एरर जो बताया है, टाइपिंग में एरर आपको जो दे रहा है यहाँ पे माफ 3%। समझ गया ना। तो 35 का स्पीड आपको मात्र एरर जो दे रहा है सुप्रीम कोर्ट मात्र आपको मात्र 3%। तो सबसे पहले हम लोग इस पर भी ध्यान देंगे, इतना मिनिमम स्पीड मारेंगे तब हम क्वालिफाई करेंगे, अन्यथा हम लोग फेल कर जाएंगे। इसके बाद चल जाएगा, ध्यान देंगे। सबसे पहले बात यहां देखिए आपको बता दिए थे कितना स्पीड मारना है, कितना हमको एरर मारना है। इसके बाद यहां ध्यान देंगे, यहां देखिए सबसे पहले आपको बता रहा है 35 मिनिमम 35 40 स्पीड यदि हम मारते हैं तो आपको 25 नंबर आपको मार्क्स नंबर मिलेंगे। इसमें जो आपको कहने का मतलब हुआ, ये आपको टाइपिंग स्पीड जो आपको ले रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, इसमें आपका नंबर सिस्टम है। तो नंबर सिस्टम कैसे होगा, ध्यान देंगे। 35 से 40 के बीच यदि हम मारते हैं, ये 3% आपको एरर जो आपको दे रहा था, एरर माफ करने पर ये आपको नंबर दे रहे हैं 25 नंबर। समझ गए। इसके बाद देखिए जैसे ही 41 मतलब 41 से 45 के बीच में यदि हम मारते हैं तो आपको 31 नंबर आपको मिलेंगे। यदि हम 46 से 50 के बीच में यदि हम आते हैं 3% एक्यूरेसी के साथ, तो आपको 35 नंबर दे रहे हैं। इसके बाद देखिए 51 से 55 के बीच में यदि हम आते हैं तो आपको 40 नंबर पूरा दे रहे हैं सुप्रीम कोर्ट। इसके बाद देखिए 56 से 60 आपको यदि हम मारते हैं तो आपको 45 नंबर आपको यहाँ पे देंगे। इसके बाद देखिए ये हाईएस्ट आपको स्पीड यहाँ दिखा रहा 61 प्लस, मतलब 61 प्लस आपको है। यहां से यदि हम 50 नंबर यदि हम लाना चाहते हैं तो आपको 61 प्लस आपको मारना होगा, अन्यथा इससे यदि हम कम मारेंगे तो आपको 45 नंबर पे आपको अटक जाएगा। समझ गए ना। तो ध्यान देंगे, इतना आपको मैक्सिमम हो गया स्पीड आपको 61 पे आपको 50 मार्क्स। इससे हम जितना ज्यादा यदि मारेंगे तो आपको इतना ही आपको नंबर मिलेगा, 50 मार्क्स आपको मिलेगा। समझ गया ना, 50 मार्क्स आपको मिलेगा इतना आपको, इससे ज्यादा स्पीड मारते हैं तो। लेकिन हम लोग लेके चलते हैं, एरर की बात करते हैं तो आपको मात्र 3% एरर दे रहा है। इस पर ध्यान देंगे। अब देखिए, अब जब बता भी दिया था आपको इस बिंदु पे पास एंड फेल क्राइटेरिया, यदि हम 35 से कम मारते हैं तो हम यहां से फेल कर जाएंगे। और एरर जो दे रहा है मात्र 3% एरर जो दे रहा है। अब देखिए अगले बिंदु पे चलते हैं, टाइपिंग प्रैक्टिस कैसे करें। समझ गए।
तो टाइपिंग प्रैक्टिस कैसे करें। अब देखिए आपको समय बहुत कम बच रहा है, इस कम समय में हमको, जिसे आप लोग एग्जाम दिए हैं सुप्रीम कोर्ट जेसीए का, तो आपको पता होगा जब एग्जाम जब हो चुका है, आपको हाल में बहुत जल्द आपको 2 से 4 दिन 5 दिन में आपको रिजल्ट आ जाएगा। तो जब रिजल्ट दे देगा तो आपको टाइपिंग स्पीड है, तो टाइपिंग प्रैक्टिस कैसे करें। अब कम समय में मिनिमम 15 से 20 दिन, आपको काफी समय हो गया, 20 दिन आपको ज्यादा वक्त नहीं मिलने वाला। हो सकता है कि पिछले बार के अकॉर्डिंग 18 से 25 मई के बीच में आपको हो सकता है कि टाइपिंग स्पीड आपका ये सुप्रीम कोर्ट जेसीए ले लेंगे। तो यहाँ पे इतने कम समय है, अब हम लोग क्या प्रैक्टिस करेंगे ताकि हाईएस्ट स्पीड कम से कम हमको यहाँ पे 61 मारना होगा यहाँ पे स्पीड, ताकि हम 50 नंबर लेने के लिए ये आपको पूरा कंप्लीट करना होगा 61 का स्पीड। अब सोच लीजिए यदि आप लोग को 35-40 का स्पीड आप मार रहे हैं, तो 35-40 का स्पीड प्रैक्टिस का भी कर रहे हैं, जहां 61 स्पीड करने के लिए कितना हमको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो आप लोग फिर लास्ट में आप लोग बने रहेंगे। ध्यान देंगे सबसे पहले, ये आप लोग जब भी प्रैक्टिस करते हैं टाइपिंग में, तो यहाँ पे ये आप लोग का स्पीड होगा 30, 35, 40 जो भी एक्यूरेसी, और एक्यूरेसी आपको बता रहे थे 3%। यहाँ पे 3% आपको एरर माफ दे रही है। यहाँ पे देखिए टेस्ट और प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, जो कि अभी आपको मात्र 20 दिन में कम से कम 5 से 6 घंटा आप लोग को प्रैक्टिस करना जरूरी है। इतने कम समय में तो कब कब प्रैक्टिस करना है, क्या प्रैक्टिस करना है, तो हम आपको सारा यहाँ पे आपको समझा देते हैं। लेकिन बशर्ते आप लोग डेली प्रैक्टिस करेंगे इस लेवल के अनुसार, तो आपको 35 से 50 का स्पीड भी आ सकता है 20 दिन के अंदर, लेकिन बशर्ते आप लोग इतना समय आप प्रैक्टिस करेंगे। तो ध्यान देंगे सबसे पहले, जब भी हम लोग सिस्टम पे बैठते हैं टाइपिंग करते वक्त, तो हम लोग क्या करते हैं, सीधा डायरेक्ट सिस्टम ऑन किए, अपना एप्लीकेशन खोले हैं, इसके बाद वहां से टाइपिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। ये चीज गलत है, समझ गया ना। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है टाइपिंग करते वक्त। देखिए स्पीड नहीं बढ़ता है, सबसे पहली बात मुख्य पॉइंट आपको बताते हैं, हर किन्हीं का स्पीड नहीं बढ़ता है, बैक स्पेस मार देते हैं, एरर मार देते हैं, इसके कारण हर किन्हीं का स्पीड नहीं बढ़ता। अब बताइए सबसे पहले ध्यान देंगे यहाँ पे, जब टाइपिंग करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये आपका ध्यान देंगे, यहां से आप लोग, यहां आपका सिस्टम का मैटर यहां से लिखा हुआ है, समझ रहे हैं ना, दिख रहा है ना आप लोग को। ध्यान देंगे यहाँ पे, ये आपका ऊपर में आपका सिस्टम कंटेंट लिखा हुआ है, वही सेम कंटेंट आपको नीचे टाइप करना होगा। ऐसा नहीं कि बहुत सारे विद्यार्थी आप लोग सोच रहे होंगे कि एग्जाम देने जाएंगे अब पेपर से टाइपिंग होगा, नहीं, इसमें ऐसा नहीं होने वाला है। इसमें आप ऑनलाइन टाइपिंग होगा। ऑनलाइन टाइपिंग के लिए आपको कहने का मतलब हुआ कि सिस्टम पे आपको कंटेंट रहेगा, वही कंटेंट आपको नीचे ब्लैंक कॉलम में आपको टाइपिंग करना पड़ेगा। ये आपको ध्यान देना होगा। सबसे पहले यहां देखिए हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, नीचे में अपना कंटेंट बनाकर ब्लैंक खाली जगह, यहां जब टाइपिंग करते वक्त यहाँ पे सबसे पहले ध्यान देंगे, नीचे अपना कंटेंट आपको कभी नहीं देखना है। टाइपिंग जब भी करेंगे तो सिर्फ ऊपर वाले बर को देखें, फिंगर चलाएंगे। ऐसा नहीं कि हम ऊपर भी देख रहे हैं नीचे भी देख रहे हैं, एरर हो रहा है हम बैक स्पेस दबा रहे हैं, इस तरह से ये गलती यदि आप करेंगे तो स्पीड आपका कभी नहीं बढ़ेगा। तो ध्यान देंगे सबसे पहले आपको ये चीज आपको ध्यान देना होगा, टाइपिंग करते वक्त अपना कंटेंट नीचे कभी नहीं देखना है, सिर्फ ऊपर वाले कंटेंट को देखा चलाना है। यदि कहीं भी कैपिटल लेटर आता है तो आप लोग जानते होंगे कीबोर्ड में शिफ्ट आता है, कैप्स भी आता है, लेकिन बहुत सारे विद्यार्थी गलती क्या करते हैं कि कैपिटल जहां भी आता है तो वहां पे कैप्स दबा देते हैं, ये गलत चीज है। ध्यान देंगे यहां पर आपको सबसे पहले कैपिटल जहां भी आएगा तो वहां हमको शिफ्ट कमांड यूज करना होगा। ध्यान देते होंगे जब भी हम कीपैड पे कोई भी कीपैड पे हम लोग बैठते हैं तो कैप्स और शिफ्ट होता है। शिफ्ट में आपको दोनों तरफ से होता है, लेफ्ट और राइट दोनों तरफ से होता है। तो यहाँ पे ध्यान देंगे शिफ्ट बटन यूज करने के लिए कैपिटल आपको, यदि हम लेफ्ट साइड का यूज करते होंगे कैपिटल लेटर तो शिफ्ट यहां से राइट साइड का दबा देंगे, यदि राइट साइड कैपिटल रहेगा तो शिफ्ट यहां से लेफ्ट साइड का दबा देंगे। ये चीज सबसे पहले ध्यान देंगे। इसके बाद देखिएगा जब भी हम लोग टाइपिंग करने के लिए बैठेंगे तो ये ऑनलाइन टाइपिंग कभी नहीं प्रैक्टिस करेंगे। सिंपल आपको ओपन करना है सिस्टम पे वर्डपैड, इसके बाद यहां पे कंटिन्यू हम लोग को प्रैक्टिस करना होगा कम से कम आधे घंटे, ए से लेकर जेड तक, A to
जेड तक आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। इतना आपको कम से कम कितना देर करना है, 30 मिनट आपको प्रैक्टिस करना जरूरी है। ये 30 मिनट ए से लेकर जेड तक कंटिन्यू मारेंगे। इसमें एक सेंटेंस भी दिया हुआ मिला हुआ, आपको पता होगा, आप लोग प्रैक्टिस करते हैं तो आप लोग डेली ध्यान देंगे। यहाँ पे द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओपन राइट ओवर विलेज मिक्स सेंटेंस, ये आप सभी लोग को याद होगा। इस सेंटेंस को भी आपको सिंपल कहां मारना है, आपको ओपन करके यहां से वर्ड पैड पे डेली प्रैक्टिस करना होगा। कितना देर, कम से कम तो ये भी आपको 30 मिनट करना होगा, तब आपको कंप्लीट हो पाएगा, ऐसा नहीं हो पाएगा। इसके बाद ये आपको देखिए एक एप्लीकेशन चलाते हैं हम लोग, यहाँ पे टेस्ट लगवाते हैं, प्रैक्टिस भी करवाते हैं। तो एक एप्लीकेशन आता है आप लोगों को सोनी टाइपिंग ट्यूटर में, वहां पे ऐसा ऐसा बहुत सारे एप्लीकेशन आपको मिल जाएंगे, वेबसाइट खोलेंगे तो। लेकिन वहां पे वर्ड का ऑप्शन दिया हुआ है, वो वर्ड को आपको सबसे ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, समझ गया ना। यदि आपको कम समय में, या आपको 20 दिन समय बचा हुआ सुप्रीम कोर्ट के लिए, तो आपको कम से कम 50 का स्पीड, आपको 60 का स्पीड आपको लाना पड़ेगा, 50 का। तब आप वहां से देखिए 61 आपको प्लस, 61 आपको प्लस आएगा, तब 50 नंबर आपको मिल जाएगा। यदि आपका प्री में नंबर कम है थोड़ा, तो आप इसको कंप्रोमाइज, अभी भी आपको पास समय है, ये टाइपिंग स्पीड इतना बनाकर आप 50 नंबर आप ले सकते हैं, ताकि आपको 100% मेरिट में आपको नाम आएगा। अभी इंटरव्यू बाकी है, मेरिट भी बाकी है, इसलिए आप लोग अभी टाइपिंग पे आज से और अभी से मेहनत कीजिए, समझ गया ना, और आपका 100% रिजल्ट बनेगा। यहां पर ध्यान देंगे, अभी हम बता रहे थे ये से लेकर जब तक, और एक सेंटेंस जो था द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर राइट ओवर विलेज मिक्स सेंटेंस, इसको प्रैक्टिस करेंगे। इसके बाद एप्लीकेशन जब भी यूज करेंगे तो वहां पे सोनी टाइपिंग ट्यूटर है, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा साइट पे, वहां पे वर्ड प्रैक्टिस दिया हुआ है। सिंपल आपको एक एप्लीकेशन है सोनी टाइपिंग, जो सबसे बेस्ट एप्लीकेशन माना जाता है, जो हम लोग अपने क्लास में डेली टेस्ट, डेली प्रैक्टिस लगवाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको करना होगा क्या, ओपन करेंगे सोनी टाइपिंग, जैसे ओपन करते हैं ऊपर में आपको लेफ्ट साइड में दिया हुआ है ये वर्ड प्रैक्टिस, समझ गए। वहां वर्ड प्रैक्टिस हम लोग ओपन करेंगे तो वहां पे दिया हुआ है 1 से 26 तक मिक्स वर्ड आपको दिया हुआ है। उसमें से डेली कम से कम आपको 2 से 3 घंटा डेली प्रैक्टिस चाहिए, मिनिमम आपको 2 से 3 घंटा प्रैक्टिस चाहिए, तब आपका कंप्लीट कर पाइएगा सुप्रीम कोर्ट जेसीए, फाइनल रिजल्ट आपको आ जाएगा, समझ गया ना। इतना आपको डेली प्रैक्टिस करने के बाद ही आपको कंप्लीट कर पाइएगा, इतना आपको नंबर लाने के लिए। इसके बाद आपको ध्यान देना होगा स्पीड, ये हो गया वर्ड। इसके बाद देखिएगा, ये आप लोग कहते हैं स्पीड में बढ़ता है, एक पॉइंट और समझ लीजिए, ध्यान दीजिएगा। ये आप लोग प्रैक्टिस करते हैं 10 मिनट, जब भी जानते हैं 10 मिनट टाइपिंग टेस्ट होगा। यहां आपको हर किन्हीं का स्पीड थोड़ा सा कम जाता है, अभी 60 प्लस मारना होगा, हो सकता है हम 45 पे अटक जाते हैं, सबको यही दिक्कत होता है, समझ लीजिए। 45 पे मारते हैं, 55 याद, लेकिन 60 प्लस हम नहीं जा पाते हैं। तो ध्यान देंगे, यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले हम लोग एप्लीकेशन यूज करेंगे, वहां हम लोग टाइपिंग जब करेंगे तो 10 मिनट का समय नहीं मिलाना है आपको, ये 10 मिनट का आपको समय नहीं मिलाना है, समझ गए ना। ये आपको मिलाना है कितना, 5 मिनट का, समझ गए ना। ये 5 मिनट का टाइम मिलाइए, 5 मिनट में अपना स्पीड जो बनाइए 61 एबव स्पीड कीजिए। इसके बाद यहां से आपको फिर टाइम कीजिए 6 मिनट, 7 मिनट, 8 मिनट, इस तरह से आप टाइम रहिए, तुरंत देखिए आपका स्पीड बढ़ेगा, समझ गया ना। आप इतना प्रैक्टिस कीजिए, 15 दिन में आपको दिए 61 आपको प्लस स्पीड आपको नया, तब फिर आप बताइएगा, कंफर्म, एकदम कंफर्म है। इसलिए आप लोग याद से मेहनत कीजिए और अभी से मेहनत कीजिए, और आगे ध्यान देंगे। यदि किन्हीं को कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेश्चन है, किन्हीं को भी टाइपिंग स्पीड नहीं बढ़ रहा है, तो आप उसका भी कमेंट बॉक्स में आप लोग मैसेज कीजिएगा, हम उसको फिर से आपको वीडियो बना के डालेंगे, और आप लोग उस तरह प्रैक्टिस करेंगे, डेली प्रैक्टिस करेंगे, डेली टेस्ट मारेंगे, 100% आपका रिजल्ट होगा। और यहाँ पे ये स्पीड पे ध्यान मत दीजिए, जितना ज्यादा आपका नंबर आएगा, ये हम लोग कोशिश करेंगे ये 50 नंबर लाने के लिए। तो 50 नंबर लाने के लिए आपको 61 प्लस आपको स्पीड करना होगा, ये 61 प्लस मारेंगे तो जैसे हम लोग को 50 नंबर मिलेगा, तो आराम से आपको, अभी इंटरव्यू है, ये मेंस भी होगा, और डिस्क्रिप्टिव वगैरह जो भी है सारा ने आपको ये नंबर काम आएगा, समझ गए। तो ये सबसे पहले टारगेट आप लोग लीजिए, इस पे ध्यान मत दीजिए, सीधा इस पे ध्यान दीजिए। 50 नंबर हमको कैसे लाना है,
इसके लिए आपको कितना ही प्रैक्टिस करना पड़े, 2 घंटा, 4 घंटा, 5 घंटा, 6 घंटा, इतना हम लोग बताए हैं। आप उतना डेली प्रैक्टिस कीजिए। सुबह में कम से कम 3-4 घंटा मारिए, 3 घंटा मिनिमम, दोपहर में मारिए, शाम में मारिए, फिर रात में मारिए। 100% आप लोग का रिजल्ट बनेगा। यदि किसी को कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेश्चन है, तो आप लोग आराम से कमेंट बॉक्स में डालिए, हम उसका आंसर देंगे। या आप लोग उस तरह प्रैक्टिस कीजिए, कंफर्म आप लोग का रिजल्ट बनेगा।